खड़े हो ना, हम आपके साथ वहाँ खड़े होके फाइट करेंगे। सही बात है। हाँ बेटा, सुसाइड ये तो कमजोरों का काम है, अपन अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। नहीं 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 सर, सुसाइड वगैरह करेंगे नहीं, क्योंकि सर मेरे ऊपर ही मेरी फैमिली है, मेरे सही फादर है बात है, नहीं, सही बात है। क्योंकि मेरी फैमिली मेरे ऊपर डिपेंड करती है सर। जैसे मजदूरी करके अपने घर का पालन पोषण कर रहे हैं। बेटा इसके लिए अब आगे मैं हमें खुद कर रहा हूँ, कुछ विचार कर रहा हूँ, देख अब क्या करें इसको लेके। अपन है सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे और आंदोलन, क्योंकि हाँ सर, सुप्रीम हम कोर्ट हमसे अगर सर हमें अपना ब्लड भी डोनेट करना पड़े के हमको पैसे लाने पड़े, हम आपको सारे कुछ अरेंज करेंगे, चाहे हमें कहीं से लाना पड़े। बेटा पैसे मैं आज तक लिया भी नहीं, आगे भी मुझे चाहे नहीं कहीं नहीं से नहीं नहीं करना सर, पड़े मैं देखो लूंगा आप, भी नहीं। सर देखो, आप भी हमारी तरह के कोई ऐसे नहीं हो कि आपको टाटा बिल्ला हो। आप हमारे साथ खड़े हो, इससे बड़ी कोई, क्योंकि आज की डेट में भाई भाई के साथ नहीं खड़े होता। आप तो बहुत बड़ी सर हो दूर से। हाँ हाँ, वो तो सही है, लेकिन बेटा कर रहे हैं आपके लिए, मुझे चाहे किसी से करना पड़े, किसी से मांगना पड़े, करेंगे, तुम चिंता मत करो। नहीं सर, हम आपके, देखो मैं फरीदा, हम मेरे साथ जितने भी बालक है ना, 2 4 5 10 जो भी बालक है, मैं सबको दिल्ली हर हेयरिंग में आपके साथ लाऊंगा। हाँ जैसा आप बोलोगे, जितने भी हमसे मदद होगी, पैसे में, दिल से, फैमिली मेंबर से, हम आपके साथ खड़े होंगे। आप हमें ये बताओ, आगे इन फ्यूचर में हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं? जो आप सुप्रीम ये कोर्ट जा इंग्लिश में सकते हैं, नोटिफिकेशन, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अपन। अच्छा, इस ऐसे कोई नोटिफिकेशन तो नहीं है ना कि जो अपना कॉन्स्टिट्यूशन के तहत कोई उन्होंने कुछ अलग डाला हो उसमें? नहीं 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 नहीं, ऐसा इसमें कुछ नहीं है। तो सर आप सभी, सर आप बैठ के एक बार डिस्कस करो, जितने भी अपने ग्रुप में हाँ जितने भी बच्चे हैं। हाँ देखो मैं तो ये चाहता हूँ सभी भाई, जितने भी भाई बहन जो भी हैं, साथ बैठ के एक बार अपना मीटिंग कर लें कि हम आपके साथ हैं। जितना भी पैसा भी जो भी लगेगा, चाहे हमें सर अपना कुछ भी गिरवी रखना पड़े, हाँ हाँ बेटा, हम सर वो भी रखेंगे। हाँ बेटा करूँगा बट जरूर, चिंता मत करो, जरूर करेंगे संघर्ष। जब तक सांस है तब तक इसके लिए लड़ते रहेंगे। अब देखो फैसला कुछ भी आए वो अपने हाथ की बात नहीं है, बाकी नहीं, संघर्ष नहीं देखो सर, छोड़ेंगे। वो तो सर सब पता है, ये तो कहते नाइंसाफी है, देखो कोर्ट सब अब दिखती दिख चुके हैं। नाइंसाफी है बेटा, सबको पता है ये नाइंसाफी है, हर बच्चे ये को तो पता है। अन्याय, देखो अग्निपथ सर अलग चीज है, पेंडिंग मेन रिक्रूटमेंट जो अपने अलग बेटा चीज हुआ है। ना, वो अग्निपथ की वजह से ही सब गड़बड़ हो गया, क्योंकि जो अग्निपथ हाँ, पे केस हुए थे ना वो अपने अग्निपथ ले से, बेटे। हाँ। हम्म तो सर बताओ हमें कब आना दिल्ली? जैसे भी आप बोलोगे हम आपके साथ हैं सर। अगर जान भी जाएगा ना सर, हमें कोई परवाह नहीं है, हाँ हाँ बट हम लड़के मरेंगे। हाँ सही बात है बेटा। एक क्योंकि हम वैसे नहीं मरेंगे, सुसाइड वगैरह हम कायर पंक्ति नहीं दिखाएंगे, हमें लड़के मरना मंजूर है, क्योंकि हम बस बस देश के बस, जवान ही तब कहलाएंगे। सही बात है बेटा। देख बेटा, 1 या 2 दिन रुको, मैं जरूर, जल्दी कुछ चल रही है मेरी बातचीत, जैसे ही होता है मैं जरूर बताऊंगा। सर हाँ, क्योंकि एक जैसे तो भी सर सब हमारा लोगों को, नंबर आपसे, हाँ, सब आप लोगों सर को मैं पुलिस एकजुट सर हैं करके और हाँ ऐसे करने धनेश, में है इस बार के भाई, सब एक ही जगह केस करे, एक ही जगह लड़े, अलग अलग वकील नहीं करे, हाँ सर, हम एक ही जगह 2-3 हाथ जोड़ वकील करके लड़े। हाथ जोड़ के हम सभी को शीश प्रणाम करते हैं अपनी तरफ से। जितने भी हमारे रविंद्र सर है, अतुल सर है, धनेश सर है, पुनित हाँ सर हाँ है, ऋतिक सर, हम सबको सलाम ठोकते हैं। बट प्लीज सभी भाई एक जगह इकट्ठे हो जाओ। हाँ, बस यही हम करेंगे। रिक्वेस्ट, हमसे जितना बनेगा हम हाँ हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम सभी भाइयों सही से, बात है, सही बात सभी है बेटा। अपने पिता समान अपने गुरुजनों से हम हाँ हाथ जोड़ के निवेदन कर रहे हैं कि सभी इकट्ठे हो जाओ। हाँ, रिक्वेस्ट है आप सभी से। नहीं नहीं बेटा, मैं तो उस चीज को लेके शुरू से ही करता आया हूँ और भी यही करेंगे, कैसे हाँ भी नहीं, हो आप चाहे। सर हम आप और हमारा फरीदाबाद और जयपुर में कोई इतना डिस्टेंस नहीं है सर। देखो हम तो दहे दिल से आपका धन्यवाद करते हैं, आप हमारे साथ यहाँ तक खड़े हुए, इससे बड़ी, क्योंकि आज की डेट जो जनरेशन है, भाई भाई के साथ खड़ा नहीं होता सर। हाँ हाँ बेटा, अब देखो वो तुम बच्चा ही हो हमारा ही, मानने तो, और ऐसे नहीं मानने तो कुछ भी नहीं हो, तो हमारे बच्चों के लिए ही लड़ रहे हैं, तुम कोई दूसरे नहीं हो। नहीं सर, हम भी आपके ही बेटे हैं, बच्चे हाँ समान है, आपके स्टूडेंट हैं हाँ सर। वैसे हमारे हाथ जोड़ के नम्र निवेदन आपसे अरे यही बेटा, है ऐसी कि आप ऐसी लड़ें। हाथ जोड़ने वाली कोई बात नहीं है, बच्चे हो नहीं मेरे, नहीं सर, जरूर देखो करेंगे बेटा। पिता समान गुरु हाँ सबसे बड़ा इस उसमें वो होता है। हाँ भगवान के बाद दूसरा नाम गुरु का होता है, गुरु ही हाँ हमको हाँ शिक्षा देता है, जैसा गुरु कहेगा वैसा ही। हाँ हाँ, तो तुम इतने साथ हो तो बेटा जरूर अंत तक लड़ेंगे, चिंता मत करो ना। नहीं सर, अब तो डिसाइड कर लिया, देखो चाहे जीवन जब भी हमारा गया, जब भी गया, हाँ अब तो या तो कुछ करना है, या तो देखो जो सबको के तानाशाही तो हो ही चुकी है, तो कुछ हाँ दिखा हाँ चुके अपनी हाँ अन्याय अन्याय के खिलाफ, ये तो गवर्नमेंट कर चुकी। हाँ, सर जरूर आप वो अपने ग्रुप वगैरह में डालना सर, जो भी जरूर हम जरूर सारी आपकी रिक्रूटमेंट पढ़ेंगे सर। जरूर जरूर बेटा ना।
हाँ जी सर, थैंक यू सो मच सर, वेरी वेरी थैंक यू सो मच। ओके ओके बेटा। ओके, थैंक यू।